हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। की हाल है मेरे सब दोस्तों का? उम्मीद करना जनाब तुसी सारे बिल्कुल ठीक ठाक होवोगे, और असी भी जनाब अल्लाह दे फजलो करम नाल बिल्कुल ठीक ठाक हाँ। और अज साडे नाल ने जनाब जफर साहब, साडे बहुत ही प्यारे दोस्त। ते जनाब अक्सर दोस्तों का सवाल होंदा है कि असी ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕਰੀਏ ਸਵੀਡਨ ਵਿੱਚ। ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਕਮਰਸ ਆਏ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਨਾਬ ਕੀ ਕਰੀਏ, ਆ ਕੇ ਉੱਥੇ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਰੀਏ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਜੋਬ ਤਲਾਸ਼ ਕਰੀਏ। ਤੇ ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਮੈਂ ਉਸ ਬੇਸ ਤੇ ਅੱਜ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਇਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਭ ਤੋਂ ਈਜ਼ੀ ਤੇ ਆਸਾਨ ਕਿਹੜੀ ਜੋਬ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੇ ਉਹ ਜਨਾਬ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਈਜ਼ੀ ਤੇ ਆਸਾਨ ਜੋਬ ਹੈ ਕਿ ਉਬਰ ਈਟਸ। ਔਰ ਇਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣੀ ਆ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਹ ਸਾਰੀ ਤਫਸੀਲ ਜਨਾਬ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣੇ ਆ। ਔਰ ਕੁਝ ਹੋਰ ਸਵਾਲ ਨੇ ਅਕਸਰ ਦੋਸਤਾਂ ਦੇ ਕਿ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਅਸੀਂ ਵੈਲਡਿੰਗ ਦਾ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕੰਮ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਮੈਂ ਯੂਨਾਨ ਤੋਂ ਆਏ ਹਾਂ, ਔਰ ਯੂਨਾਨ, ਇਟਲੀ, ਸਪੇਨ, ਇੱਥੇ ਜ਼ਫਰ ਸਾਹਿਬ ਵੈਲਡਿੰਗ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਪਤਾ ਬੰਦੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜੀ। ਹਾਂ, ਅਤੇ ਉਹ ਜਨਾਬ ਇੱਥੇ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਹੈ, ਮੈਂ ਹਾਲਾਂਕਿ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਨਾ, ਅਤੇ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਲੱਗੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸਵੀਡਿਸ਼ ਜਿਹੜੇ ਵੈਲਡ, ਖਾਸ ਕਰ ਪੌੜੀਆਂ ਦੇ ਜੰਗਲੇ ਔਰ ਮੇਨ ਮਮਟੀਆਂ ਜੇ ਉਹ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਪੇ। ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪਤਾ ਕਰੀਏ ਨਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਦੋਸਤ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਆਪ ਮਜ਼ਦੂਰ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਔਨਲਾਈਨ CV ਦਿਓ, ਅਪਲਾਈ ਕਰੋ। ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵੀ ਮੈਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇੱਥੇ ਦੇ ਰੂਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹੇ ਡਿਫਰੈਂਟ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਯੂਨਾਨ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੰਮ 'ਤੇ ਲੱਗੇ ਹਾਂ ਨਾ, ਮੈਂ ਪੈਟਰੋਲ ਪੰਪ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਅਗਰ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਯਾਰ ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਦੋਸਤ ਹੈ ਉਹ ਵਿਹਲਾ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਆਖ ਵੇਖ ਕੇ, ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਹੋਰ ਹਿਸਾਬ ਸੀ। ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਇੱਥੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਿਸਟਮ ਹਿਸਾਬ ਹੈ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਦ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ, ਔਨਲਾਈਨ CV ਦੇ ਕੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇਣਾ, ਅਤੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਜਨਾਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਕੰਮ ਮਿਲਦਾ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਵੈਲਡਿੰਗ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਰੰਗ ਦਾ। ਇੱਥੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਰੂਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ, ਇੰਟਰਵਿਊ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਜੀ, ਹਾਂ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਫਲਾਣੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਭੇਜਿਆ। ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਆ ਨਾ, ਉਹ ਰੈਫਰੈਂਸ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਬਲੀਅਤ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ, ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਦੂਸਰਾ ਜ਼ਫਰ ਸਾਹਿਬ ਉੱਥੇ ਉਹ ਟਰਾਈ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿੱਥੇ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ, ਇੱਧਰ ਆ ਹੈ ਸਾਹਮਣੇ ਦੱਸ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਾਨੂੰ, ਡਿਪਲੋਮਾ ਕਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਕੋਲ, ਸਭ ਤੋਂ ਮੇਨ ਚੀਜ਼ ਡਿਪਲੋਮਾ। ਡਿਪਲੋਮਾ ਡਿਪਲੋਮਾ ਨਾਲੇ ਜ਼ੁਬਾਨ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਔਰ ਦੂਸਰਾ, ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਸਵੀਡਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਵੀ ਆਉਂਦੀ, ਨੋ ਪ੍ਰੋਬਲਮ, ਅਗਰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਜ਼ਬਰਦਸਤ। ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਜੀ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤ ਜਨਾਬ ਹੈ ਉਹ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪੇ ਕੰਮ। ਲਓ ਜੀ, ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਮੇਨ ਆਪਣੇ ਵੀਡੀਓ ਦੀ ਤਰਫ ਕਿ ਅੱਜ ਦਾ ਵੀਡੀਓ ਕਿਸ ਬੇਸ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਨਾਬ। ਉਬਰ ਈਟਸ, ਔਰ ਇਹ ਉਬਰ ਈਟਸ ਦਾ ਆਈਕਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਇੱਥੇ ਸਵੀਡਨ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਟੈਕਸ ਨੰਬਰ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨਾ। ਜਿਸ ਦਿਨ ਤੁਹਾਡਾ ਟੈਕਸ ਨੰਬਰ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਕੋਡੀਨੇਸ਼ਨ ਨੰਬਰ, ਇੱਕ ਪਰਸਨਲ ਨੰਬਰ। ਕੋਡੀਨੇਸ਼ਨ ਅਸੀਂ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਆਰਜ਼ੀ ਜ਼ਬਾਨ ਵਿੱਚ ਕੱਚਾ ਨੰਬਰ, ਅਤੇ ਬਾਅਦ 'ਚ ਮਿਲਦਾ ਪੱਕਾ ਨੰਬਰ। ਪੱਕਾ ਨੰਬਰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਮਿਲਦਾ ਜਿਸ ਵੇਲੇ 5 ਸਾਲ ਵਾਲਾ ਕਾਰਡ ਆ। ਆਰਜ਼ੀ ਨੰਬਰ, ਕੱਚੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਉਬਰ ਈਟਸ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਅਤੇ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਰੀਕਾ ਦੱਸਣੇ ਆ। ਪਲੇ ਸਟੋਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਸੀਂ ਐਪ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰਨੀ ਹੈ ਉਬਰ ਈਟਸ, ਔਰ ਇਹ ਆਈਕਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਉੱਪਰ ਬਕਾਇਦਾ, ਇਹਦਾ ਉਹਨੂੰ ਜਨਾਬ ਤੁਸੀਂ ਫਿਲ ਕਰਨਾ। ਈਮੇਲ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਐਡਰੈਸ, ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਪਿਕਚਰ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨੇ ਮੰਗਣਾ ਹੈ ਨਾ, ਮਸਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪਰਸਨਲ ਆਈਡੀ, ਕੋਡੀਨੇਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਹੋਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ, ਉਹਦੀ ਤੁਸੀਂ ਫੋਟੋ ਬਣਾ ਕੇ ਨਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡ ਕਰ ਦੇਣੀ, ਔਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿ ਕਲੀਅਰ ਆਵਣ। ਕੀ ਖਿਆਲ ਕਰ ਜ਼ਬਰਦਸਤ, PDF ਮੰਗਦੇ ਰਹੋ। ਹਾਂ, PDF ਵੀ ਉਹ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਮੋਬਾਈਲ 'ਚ ਸਾਰੇ ਆਪਸ਼ਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ PDF ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੋਈ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਵੇਟ ਕਰਨਾ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮੰਗਣਗੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਵੇਟ ਕਰਨਾ। ਪਹਿਲੇ ਲੋਕ ਸਾਲ ਵੇਟ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਬਰ ਦੀਆਂ ਆਈਡੀਆਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮਿਲਦੀਆਂ, ਔਰ ਮੈਂ ਖੁਦ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਤਕਰੀਬਨ 1 ਸਾਲ ਲੱਗਾ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਨਾ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਚਾਹੀਦਾ, ਮੈਂ ਉਬਰ ਦੀ ਜੋਬ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਬਸ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਸੀ ਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਮੈਂ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਹਫ਼ਤੇ ਐਤਵਾਰ, ਇਹ ਕੰਮ 2-3 ਘੰਟੇ ਕਰਾਂ। ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਅੱਛੀ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਕੋਈ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਅਤੇ ਅੱਛਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾਲੇ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਇੱਕ ਕੰਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਬਿਲਕੁਲ, ਔਰ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੀ ਫੈਮਿਲੀ ਹੈ, ਅਗਰ ਤੁਹਾਡਾ ਮਕਾਨ ਆਪਣਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਫੀ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ ਜੀ। ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਹੈ,
अगर तुसी चाहते हो कि तुहाडे पेपर अप्लाई नहीं होए या तुसी वेट कर रहे हो और इहदे विच तुहाडे कोल इक होर सुनहरी मौका है, तुसी अपनी कंपनी खोल सकते हो। और तुसी दो ऑप्शन है इहदे विच, एक तुसी किसे नाल पार्टनर काम कर सकते हो, फ्लीट ड्राइवर मसलन पार्टनर दे तौर ते, और उहदे विच है कि तुहानू जफर साहब वो फिर मेरे ख्याल च अगर तुसी 100 यूरो कमाते हो ना, वह 50 यूरो उस बंदे दे ने ते 50 तुहाडे ने। टैक्स होंदा बंदे दे ते नहीं होंदा, गवर्नमेंट नूं जांदा है। जी हाँ जी हाँ। तो अगर तुसी अपनी कंपनी खोलदे हो उहदा यह फायदा है कि तुसी जितना काम करदे हो, मिसाल दे तौर ते तुसी सारा दिन काम कर रहे हो, खासकर हफ्ते एतवार काफ़ी सारी इनकम आमदी है इधरों, क्योंकि वो बोनस भी होंदे ने और भी काफ़ी सारी मेरे ख्याल देंदे ने जी इस जहाँ, तो उहदे विच तुसी जनाब मेरी अपनी कंपनी खोल दो, जेड़ा टैक्स तुसी तारना है वो तुहाडे खाते जाना है डायरैक्ट। हाँ जी। और लिहाजा इहदे च यह नहीं कि तुसी कहो कि भाई अरशद मैनू वट्सअप टोरी मैं ऐ करना चाहना मैं किकन, यह सारी मैं तफसील इस वास्ते बयान कर रहा क्योंकि अगर मैं वट्सअप ते एक एक बंदे नू समझावांगा तो बहुत मुश्किल हो जाता है। लिहाजा प्ले स्टोर जाके तुसी ऊपर ईट्स डाउनलोड करना है, अगर तुहानू नहीं पता किसे भी बंदे नू आखो ना पढ़े लिखे नू, दो तीन ऑप्शन ने, ईमेल देनी है उन्हें रजिस्टर करना है ते अपनी फोटो देनी है, जे जे कुने मंगना है सामने, अगर एक बारी तुहाडी फोटो रिजेक्ट भी कर देने तो दोबारा दवोगे, की ख्याल है जी? जितने डॉक्यूमेंट्स और रिजेक्ट कर देने तुसी भेज दे रहो, इहदे विच सानू जो जो इलम या कोई सानू समझ आई है वह आई है, जिस वक्त उन्होंने जरूरत होंगी है ना वो सारा सब कुछ एक्सैप्ट कर लेंगे, जल्द जरूरत नहीं होंगी ना वो वैसे ही बंदे ना एक टांगा टोरी रखते हैं। हाँ, वो किस वेले तुहाडा क्या पता रिजेक्ट हो गया, किस वेले फिर मंग लेंगे, इन चीज़ों की टेंशन नहीं लैनी है, जिसल जरूरत पैनी उन्होंने मंग लेना। हाँ। और दूसरा डिलीवरी जफर साहब बहुत ही आसान है, तुहाडे मोबाइल से जिस वेले सारा तुहाडे कोल आ जानी ने ना चीज़ा, वो मोबाइल ही ऑप्शन है ऊबर ईट्स ओपन करना है, वो ही तुहाडी आई डी होंगी ऊबर ईट्स की आई डी मसलन, तो उन्हें तुसी ओपन करना है, उन्हें ऑन करना है, तुसी किसी भी मेन शहर जिते भी तुसी जांदे हो तुहानू जो ही आर्डर आना है तुसी उहदे ते क्लिक करना है, फलां जगह तू मैकडोनल्ड्स तू केड़ियां केड़ियां जी मेन चीज़ मैकडोनल्ड्स होंदा है, बर्गर किंग बर्गर होंदा है, बस्टर बर्गर होंदा है जी जी, फिर मार्क्स वगैरह होंदे ने ऐ ज़्यादातर, या थाई सुशी ये वो इन्हां दीआं दुकानां ने ज़्यादा। तुसी गल कर रहे सी उहदे विच मैं एक बड़ी क्लीयर गल जिहड़ी आ उह समझा देवां जी जी, कि जिहड़ा कहिंदे ना टैक्स अपनी कंपनी बनानी उहदे विच सब तो वड्डा बेनीफिट तुहानू पता की है जी, तुहानू श्योरिटी है कि मेरा टैक्स जा रहा है, तुसी साल काम करदे हो 6 महीने काम करदे हो तुहानू कोई श्योरिटी नहीं जिहड़ा बंदा तुहाडा टैक्स जमा करवा रहा है या नहीं, बाद विच तुसी गवर्नमेंट इत्थे कोई मामला होर है, हालांकि गवर्नमेंट का काम है जी, क्यों उस बंदे नू फड़े, मैं कहना जी अरशद भाई की कंपनी दे विच मैं इंटर्ड हाँ जी, मेरे नाल तुसी धोखा किया ना, हाँ बिल्कुल भाई, मैं कहना ऐ फलाना बंदा इहनू फड़ो, ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਪੇਪਰ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਰਿਜੈਕਟ ਕਰਨ ਦੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਫੜਨ ਦੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਫੜਨ ਦੇ, ਇਹ ਮਾਮਲਾ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਇਹ ਫਾਇਦਾ ਹੈ ਬਸ। ਔਰ ਟੈਕਸ ਜਨਾਬ ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਮਸਤ ਤਾਰਨਾ, ਇਹ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਹੈ, ਸਵੀਡਨ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਰੂਲਸ ਨੇ ਨਾ ਉਹ ਬਹੁਤ ਸਖਤ ਨੇ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਟੈਕਸ ਤਾਰਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਕੰਪਨੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੋ ਟੈਕਸ ਰੈਗੂਲਰ ਤਾਰਦੇ ਹੋ, ਔਰ ਸਵੀਡਨ ਵਾਲੇ ਜਨਾਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਲੀਆਂ 'ਤੇ ਚੁੱਕ ਲੈਣਗੇ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਤਨੇ ਅੱਛੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ। ਉਬਰ ਈਟਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਗੱਲ ਮੈਂ ਸੁਣੀ ਹੈ ਜੀ ਜੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਡਾ ਟੈਕਸ ਜਾ ਰਿਹਾ ਨਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਸਮਝੋ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਆਈ ਡੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਆਈ ਡੀ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਪਾਸਪੋਰਟ ਹੈ ਪੀ ਆਰ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਇੰਝੇ ਗੱਲ, ਇਹਦਾ ਟੈਕਸ ਬਹੁਤ ਭਾਰਾ ਜਾਂਦਾ 50% ਜਾਂਦਾ, ਇੰਝੇ ਗੱਲ ਬਿਲਕੁਲ। ਔਰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਕੰਪਨੀ ਖੋਲ੍ਹਣ ਵਾਸਤੇ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਟੈਕਸ ਆਫਿਸ ਜਾਣਾ, ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਨਹੀਂ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਅੱਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਨਾ ਵਕਤ, ਤੁਸੀਂ ਆਖੋ ਭਾਈ ਅਰਸ਼ਦ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਓ ਮੈਂ ਉਬਰ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨੀ ਜੇ ਵੋ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਇਸੇ ਗੱਲ ਸਮਝਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਟੈਕਸ ਆਫਿਸ ਜਾਣਾ ਇਸ ਖਾਤੇ ਵਰਕੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਮੈਂ ਉਬਰ ਦੀ ਆਈ ਡੀ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਕੰਪਨੀ ਖੋਲ੍ਹਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਆਖਣਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜਨਾਬ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਫਾਰਮ ਦੇਣਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹੋ ਕਿ ਸਵੀਡਿਸ਼ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈਲਪ ਵੀ ਕਰਨਗੇ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਰੂਲਸ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਦੋ ਕੰਮ ਸੀ, ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਦਫਾ ਗਿਆ
मेरा यकीन करो घंटा घंटा उन्हें मेरे को गल्लां बातें पूछ के कोई एक दो काम से जनाब ये नहीं आखते वो यार है बंदा हूँ सानू सता मारिया इन्हें ये वो बड़े जनाब इन्हें मिठे अंदाज ना तो पेश आवे तो बिल्कुल जनाब तुसी अपनी कंपनी खोल सकते हो जाके तुसी उत्थे अंदराज कराना है हफ्ता दो वेट करना है फिर तुहानू वो घर लैटर सेंड करनगे या फिर तुसी जाके भी पूछ सकते हो। तो मैं कहना सब तो बेहतर है अपनी तुसी कंपनी खोलो तुहाडा टैक्स जाएगा तुसी अपना शो कर सकते हो कि मैं एमीग्रेशन के मेरी अपनी कंपनी के ख्याल है जी ओदे विच ते ओदे विच तुहाडा ज्यादा ज्यादा जे अगर कोई बंदा नहीं भी जानदा जा कोई बंदे सारे आपू तो खुद नहीं कर सकते बिल्कुल जो बंदा नहीं जानता वो ही नहीं करे ना 500 करोना तकरीबन ज्यादा ज्यादा जो अकाउंटेंट लैंदा है जिन्हों अस लोजिस्टी कहने यूनान या सैक्रेटरी क्या जाता है वो 500 करोना लेता थोड़े को ठीक है वो सारे मामलात देखेगा। हाँ जी 500 करोना तुहाडा नुकसान होता मंथली जी इस तो बेहतर उदो तो बेहतर है ना कि तुहाडा सारा टैक्स ही ना अगला बंदा जमा कराए तो तुसी अपनी कंपनी विच कल्ले कल्ले हो जाओ बस बिल्कुल और तुसी अपना उन्हें को पूछ सकते हो कि मैं कितना टैक्स देना है सारी गलबात उस टैक्स ऑफिस वाले जनाब तुहानू पूरा आराम नाल दसणगे नहीं आकड़े कि वो यार इन इतनियां गल्लां पुछदा पिया उन्हां कोल जिस वेल तीन तुसी नहीं ना आखना ठीक है ओके उन्हें तुहानू जनाब मेरी सारी तफसील सारा कुछ समझाना है। क्या ख्याल है जी जी हाँ जी तो डिलीवरी का तुहानू दस्या बिल्कुल आसान है अगर आर्डर आंदा तुहाडे मोबाइल ते ऐप है मैसेज आवेगा तुसी क्लिक करनी उत्थे मैकडोनल है या किसी भी मार्क्स किसी शॉप ते भी तुसी ओ तोड़ तुहानू उत्थे कड़ेगा उस तो बाद जेड़ा अगे जाना गलती नहीं हो सकती। हाँ जी एक मैं चीज़ देखी है कोई बंदा कहे ना यार इहदे च गलती हो सकती है और जनाब अक्सर दोस्त कहणगे कि सैकल तो बर्फ तो चलता ही नहीं है सैकल जनाब बर्फ तो चल सकता है और इतने उन्होंने स्पैशल गर्मी वाले वक्रे टायर ने सर्दियों वाले वक्रे ने और जेडे हूँ बर्फ वाले टायर सैकल दे ने इहदे विच किल ने टायर दे विच किल ने और स्लिप नहीं होण लगा बिल्कुल तुसीं वेख्या मैं चला के आंदा पिछू तो ज़्यादातर डिलीवरी जिहड़ी है वह वाम सैकल ते कर दी और दूसरा ऑप्शन एक और है मोटरसाइकिल भी है और मोटरसाइकिल ते तुसी अगर लाइसेंस नहीं भी है 50 CC और लाइसेंस तो बगैर भी तुसी चला सकते हो शहर दे विच और ज्यादातर लोगों ने कढ़ाए हुए ने और वो चला रहे ने बिल्कुल गलती होण उन्होंने एक ऑप्शन ही ऐसा रखे है कि तुसी जिथों आर्डर चुकना है ना बिल्कुल उन्हें उत्थे तो लै जाना उन्हें पिकअप लिखे है तुसी कोई गलती करते भी हो ना बिल फर्ज तुहाडे कोल कोई दूजा आर्डर है बिल्कुल डबल भी आर्डर आ जाते हैं। हाँ जी वो तुसी पहला आर्डर चुक लिया तो तुसी हो सकता है जेन विच है एक तो मैं उस रेस्टोरेंट तो चुकया है तो लैके तुसी विच रख लिया बिल्कुल बैग दे अगे जाते हो तो जेन विच एक मेरे को आर्डर है ठीक है मैं तो यार देना है बिल्कुल वो कहे तो पिकअप यानी कि यह ड्रॉप ऑफ नहीं कहन लगा पिकअप कहे तो उत्थे तुहानू पता चल जाएगा तो नाले जिसे तुम अगर होटल के जाते हो तो उतो तुम आर्डर फिर ऑलरेडी लेना है ठीक है यानी कि गलती वाली गुंजाइश ही नहीं है गलती नहीं होती तुम दो भी आर्डर लैके जा सकते हो ना लैके जा सकते हो लेकिन एक रिक्वेस्ट है सारे दोस्तों अगे ये सब नुकसान है अच्छा सब नुकसान है मनू बहुत लेट पता चलिया लेकिन मैं हूँ दो आर्डर नहीं करता और इंशाला मैं अगू भी दो आर्डर नहीं करना ठीक है मिसाल के तौर पर 100 एक आर्डर है ना 100 करोने का मैं तुम्हें मिसाल दूँ दो आर्डर चुकते तुम सब तो टाइम वेस्ट होंगे जोड़ा आर्डर चुकन से आर्डर ड्रॉप करन से यही होंगे जोड़ा रस्ते का डिस्टेंस होंगे ना तो गाड़ी चल रही है जी वो 3-4-5 मिनट लगते हैं ज़्यादा से ज़्यादा दूजी डिलीवरी तक पहुँचने लगे वो 5 मिनटों के नाल 80 करोने मारे जाते हैं तो मैं दो आर्डर चुक लैंना तुम वेले बैठे हो। हाँ जी जे मैं उन्होंने छड़ देना मैं 20 करोने का नुकसान कराँगा तो नाल तुहाडे कोल ओही आर्डर दूजा तुहाडे कोल जाएगा उहदा बेनीफिट की होगा काम वधेगा जी काम वधेगा मैं भी वेला नहीं फिर बहन लगा मैं दो आर्डर ला के आके 2 घंटे बैठा वेला बहवा मैं अपना भी नुकसान किया तुहाडा भी किया तो जदों किसी के फायदे सोचिए तो अपना भी फायदा होंगे ये उबर वाले बहुत ज़्यादा स्मार्ट बने ने सानू भी अपने आप वास्ते सोचना चाहिए कि असं भी स्मार्ट होइए क्यों नहीं जी और मैं एक बंदे की गल करना आज तो 6 महीने पहला मैं वो मिलिया सी मेरा जाने नाला और वो बिल्कुल चिट्टा नपाड़े उन्होंने आखो ना कि तुसी मैसेज आया कि फलान ड्रेस है फलानी गली और वो सिर्फ
वेखेगा लिखे है ए बी या एच, वह वेखेगा इतने तो सामने हरफ इको जे ने तो उन्हें तो जनाब मैं वेख्या है किस्मत होती है बंदे की और रब मदद करता हौसला नहीं हारना चाहिए। वो यकीन करो वो उबर च जोड़े होंगे ने ना पॉइंट बहुत ज्यादा उन्हें ले सी, मैं हैरान होया सी उन्हें मैं सामने लाके विखाया। मैं वो मुश्किल नहीं है जी हमेशा वो गल करना जी मैं खुद वेखी की आवे और जितनी कु इनफॉर्मेशन आवे ना मेरे को उतनी कु मैं देना। कोई बंदे होंगे ने अपने को सारी हकीकत बयान कर देंगे ने जी हाँ। तो बर्फ का सिलसिला जनाब फिर शुरू हो गया फिर शुरू हो गया तो कर जफर साहब एक आर्डर जोड़ा है वो कितने कु का होंगे तकरीबन अंदाजे न कि प्रॉफिट तुम्हें लगती वो पिछे? सही पूछो तो आर्डर तकरीबन रेट के हिसाब से होंगे कई लाख का जिदा रेट अच्छा हो बिल्कुल 80-90 करोने का 100 करोने का भी हो सकता है। अच्छा 100 तो भी टप जाता 110-120 तक भी जाता है। की बचता है उदे विचों जनाब मैंने 100 करोने का लगभग 50 करोने तो टुट गया टैक्स दे पिछे रह गए मेरे को 50 करोने। ठीक है अच्छा जी वो 50 करोने मैं जरा ना उन्होंने होर भी कन्वर्ट करना गड्डी भी करना है पेट्रोल भी करना है वो शाम को अगर मेरा 1000-1200 बन जाता है ना जी तो मैं जो दिहाड़ी है वो बच जाती है। 50 करोने का मतलब 5 यूरो 100 करोन 10 यूरो बनते हैं अगर जीरो ला दिए ना तो अगर 1000 करोन है जीरो को ला दो ना 100 रह गया असं फिर वो थोड़ा जहा करोनिया दसने पे तो तुम कन्वर्ट कर सकते हो 1 करोन तकरीबन पाकिस्तानी 17-18 रुपए का इतना सीधा। हाँ जी तो बहुत अच्छी जगह पे बर्फ शुरू होगी काफ़ी सारी लिहाजा से ज़्यादा नहीं रोक सकते तो इंशाल्लाह मजीद थोड़े नाल और वीडियो भी शेयर करांगे जितनी कुछ सानू इनफॉर्मेशन और मिलती है इंशाल्लाह कमां दे बारे भी जितना कुछ सानू पता लगता है वो जरूर दसांगे। और कोशिश करो तुसी खुद अगर पढ़े लिखे हो ऑनलाइन काफ़ी सारिया जॉबा ने इंशाल्लाह उन्होंने बारे भी तुम दसांगे। तो लो जी जफर साहब बहुत शुक्रिया तुहाडा भी कीमती टाइम कढ़िया है तो ठीक है दोस्तों दुआवां याद रखियो तो इंशाल्लाह फिर बहुत जल्द नवा वीडियो लैके हाजिर आवांगे। रब सोने दे वाले।